आपको दिखाऊंगा एक ऐसा ऐप जिससे आप अपने फ़ोन में किसी भी एनिमल की रिंगटोन लगा सकते हो। उस ऐप का नाम है एनिमल रिंगटोन्स। सो हम आ चुके हैं यहाँ पे। ये थोड़ी ऐसी आवाज़ करता है, पता नहीं डाउनलोड होने में कितना टाइम लेगा। एक तो ऐड बीच में पता नहीं गाइस क्यों आ जाते हैं। इसमें ऊपर ऑप्शन है ऑल एनिमल्स में कैट, एलिफेंट, फॉक्स, जिराफ, लायन, डॉग, ज़ेब्रा, टाइगर, स्क्विरल, रूस्टर, हॉर्स, गोट, रैट, ब्ला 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 एंड सो ऑन। सो इसमें अब आता है बर्ड्स का ऑप्शन जिसमें है अरा मकाओ है एक, एशियन कोयल, बजीज़। ये बजीज़ मैंने पाल रखे हैं गाइस। ये बुलफिंच, कैनरी, कैसोवरी, चिक एंड मोर देन 20। यस, मोर देन 20। नाउ फार्म एनिमल्स। इसमें गाइस कुछ ही एनिमल्स हैं, ज़्यादा तो नहीं है। जैसे टर्की है इसमें, और ज़ीबू है, बफेलो, फिश। ये वाइल्ड एनिमल्स, पेट्स, रेप्टाइल्स, इंसेक्ट्स, लैंड एनिमल्स, गाइस वाटर एनिमल्स, वाटर बर्ड्स। इसमें डायनासॉर्स तक की है। मैं आपको एक बार डायनासॉर्स की, सारे डायनासॉर्स की सुनाता हूँ। देखते हैं इसमें कितने, 1 2 3 4 5 6 डायनासॉर है गाइस। ये सर डायनासोर की थी। ये कौन सा है, पेट्रोडैक्टाइल डायनासोर। गाइस नहीं थी इसकी। ये है स्पाइनोसॉरस और स्टेगोसॉरस की देख लेते एक बार, और स्टायरैकोसॉरस। सबसे तगड़ी गाइस मुझे लगी ये पेट्रोडैक्टाइल की और टायरानोसॉरस रेक्स की। तो यही है। ये जो नीचे 2 डॉट बन के आ रहे हैं, ये फर्स्ट डॉट का फर्स्ट टच है, और ये दूसरा ये ऐसे देखो, ये डिलीट नहीं हुए हैं गाइस, इसकी दूसरी इमेज है। तो वाटर बर्ड्स में ये बहुत सारी बर्ड्स हैं, और इसमें सबसे मेरे को उसकी आवाज़ सबसे अच्छी लगी, मेरे को लगी सीगल की। पता नहीं क्यों, पर मेरे को ये एक मीम की तरह लग रही है। सो गाइस आज के लिए बस इतना ही। चलो मिलते हैं दूसरी वीडियो में।